बिहार मध्ये स्लाइड विक्ट्री एनडीए ला मिळालेली आहे मी देशाचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींच मनापासून अभिनंदन करतो कारण लोकांनी बिहारच्या विकासाला महत्व दिलं विकासावर विश्वास ठेवला नरेंद्र मोदीजींच्या नेतृत्वावर विश्वास ठेवला आणि त्याचबरोबर नितीश कुमार यांनी केलेलं काम यांनी बिहार मी मध्ये केलेला विकास यावर विश्वास ठेवला आणि म्हणून त्यांचंही मी मनापासून अभिनंदन करतो आणि लाडक्या बहिणींचं अभिनंदन करतो कारण लाडक्या बहिणींनी तिथे मोठ्या प्रमाणावर मतदान केलं महाराष्ट्रामध्ये जसं लँडस्लाइड विकटी मिळाली लाडक्या बहिणींचं मतदान वाढलं आणि त्यामुळे लँडस्लाइड विक्टी महाराष्ट्रात मिळाली आणि तसंच लँडस्लाईड विक्टी बिहारमध्ये लाडक्या बहिणींच्यामुळे मिळाली मी लाडक्या बहिणींचे अभिनंदन करतो आणि बिहारच्या जनतेचं अभिनंदन करतो बिहारच्या जनतेने जंगलराज नाकारलं जंगलराज नाकारलं आणि विकासराग स्वीकारला आणि म्हणून अशा प्रकारचं लँडस्लाईड वृत्ती या ठिकाणी मिळालेली आहे राबवली हो त्याच लाडक्या बहिणीने तारलं बिहार हा लाडक्या बहिणींनी तारलं म्हणजे एकदम लँडस्लाइड विजय मिळवून दिला समजलं की नाही आणि म्हणून आ, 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 पहला घोषणा के लोग समोसे में जब तक रहेगा आलू तब तक रहेगा ला, लालू पन आता जब आता असले है जब तक रहेगा आलू तब तक रहेगा विकास का राज और विकास का राज चालू और यहाँ पर आ, जो लाडली बहनों ने कमाल करके दिखाई है उनका भी मैं अभिनंदन करता हूँ ये विकास को ही उन्होंने महत्व दिया है समझ गए कि नहीं विकास का राज चालू रहेगा और लालू का राज जंगल राज लोगों ने नकार दिया है लाल, जंग, जब लालू राज था तब लोग छह बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकते थे व्यापारी अपनी दुकानें बंद करते थे जब मैं गया था वहां पर बिहार में प्रचार के लिए तो लोग कहते थे तो तो ये आठ नौ बजे दस ग्यारह बजे तो छोड़ो लेकिन छह बजे के बाद कोई घूम नहीं सकता था ऐसा जंगल राज था। दिन द्याड़े हत्या होती थी लूट होती थी बलात्कार होते थे ये सब बदल गया है और इसलिए नीतीश कुमार जी को मैं धन्यवाद दूंगा क्योंकि उन्होंने मोदी जी के सहयोग से डबल इंजन की सरकार वहां पर विकास को आगे बढ़ाएगी इसलिए डबल इंजन की सरकार पर लोगों ने भरोसा जताया है इसलिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन करता हूं नीतीश कुमार जी का अभिनंदन करता हूं उन्होंने जो विश्वास जताया है मोदी जी के नेतृत्व पे और नीतीश जी के नेतृत्व पे और इसमें हमारे गृह मंत्री अमित भाई इनकी भी चाणक्य नीति जो है वो तो भी काम कर गई है और जनता ने पूरी तरह हमारे लाडले बहनों ने भर भर के वोट दिया है भर भर के वोट दिया है जैसे महाराष्ट्र में लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली वैसे ही बिहार में उसका यहाँ पर लैंडस्लाइड विक्ट्री देखने को मिली है इसलिए लोग जंगल राज नहीं चाहते है लोग विकास राज चाहते है लोग मंगल राज चाहते है और इसलिए आज यहाँ पर बिहार में जो पिछले कई सालों में जो काम किया है नीतीश कुमार जी ने और उसको सहयोग किया है आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका ये परिपाक है ये जीत जो है ये बिहार की जनता की जीत है लाडली बहनों की जीत है मोदी जी के विश्वास की जीत है और नीतीश कुमार जी के काम की जीत बिहार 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 दुबार मतदान याद की पुनर्रचना कर नाव का ना विजय पूर्णपने ट्रांसपरसी आधे पारदर्शकता आदा ये विरोधक याच्यावर देखील टीका केल्याशिवाय राहणार नाहीत त्यांचं काम नेहमी टीका करण्याचं आहे आता तरी त्यांचे डोळे उघडले पाहिजे आता तरी त्यांचे त्यांना सुबुद्धी आली पाहिजे कारण महा जस महाराष्ट्रातल्या जनतेने जसा थम्पिंग जनते मेजॉरिटी दिली तशीच बिहारच्या जनतेने देखील थम्पिंग मेजॉरिटी दिली मी बिहारमध्ये जाऊन बोललो होतो की बिहार में हो के इलेक्शन मे चुनाव मे थम्पिंग मेजॉरिटी मिलेगी वैसे थम्पिंग मेजॉरिटी मिल गई है इसलिए मैं बिहार की जनता को धन्यवाद देता हूँ दे दे ऐसा बताया जा रहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री भाजपा द्वारा तय किया जाए देखिए ये प्रधानमंत्री मोदी जी ये हमारे एनडीए के नेता है वो सब सही और सही वो निर्णय लेंगे ये अधिकार उनका है लाडली बहनों का बहुत बड़ा योगदान रहा है लाडली बहनों ने वोटिंग परसेंटेज बढ़ा दिया है और इसलिए ये लैंडस्लाइड विक्ट्री यहाँ पर मिली है लाडली बहनों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद मैं मैंने बिहार में गया था वहाँ मेरा बहुत बड़ा स्वागत भी हुआ और हमारे बिहार के एनडीए के जीत के लिए मैं एक एनडीए का घटक होने के नाते मैं गया था वो मेरी जिम्मेदारी थी मैंने वो निभाई और मैं इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी नीतीश कुमार जी और हमारी लाडली बहना ये सभी लोगों का अभिनंदन करता हूँ लोगों ने जंगल राज को नकार दिया है फिर एक बार कहूंगा विकास राज लोगों को चाहिए और जंगल राज नहीं चाहिए और इसलिए डबल इंजन सरकार की जीत है नकार सपाट के कांग्रेस विरोधी पक्ष नेता बनने इतक ही इंडिया अलायसला नाही यावरून पूर्णपणे देशभरामध्ये दे, या ठिकाणी मोदीजींचं विकासाचं काम या ठिकाणी सुरू आहे त्यालाच पसंती विकासाला पसंती देशभरातली जनता देते आहे जो आज बात कर रहे हैं महाराष्ट्र में जो जीत हुई थी महाराष्ट्र में लाडली बहनों ने बहुत भारी जीत यहाँ पर हासिल हुई है और इसीलिए यहाँ पर लोगो ने लाडली बहनों का भी बहुत बड़ा योगदान है बिहार की जीत में मैं उनका अभिनंदन एनारे निवड़े विरोधक स्थानिक स्वराज संस्थान क्या मध्य महायुती आपल्या कामाच्या जोरावर विकासाच्या जोरावर पूर्णपणे सगळीकडे थम्पिंग मेजॉरिटीने विजयी होईल